वेलकम टू रसोई रेसिपी बाय अंजलि। आज मैं लेकर आई हूँ कुकर खीर, जो कि बहुत ही आसान है बनाना, बहुत ही जल्दी और क्विक बन जाता है। तो चलिए आपको दिखाती हूँ ये कुकर खीर कैसे बनेगा और इसके लिए क्या क्या चाहिए। और उससे भी इम्पॉर्टेंट बात कि ये कुकर खीर बनाने के लिए हम यूज़ करने वाले हैं कंडेंस मिल्क। और दूसरा इम्पॉर्टेंट बात कि टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आने वाला, बिल्कुल सेम टेस्ट जो आप नॉर्मल प्रोसेस होता है खीर बनाने का उसका और इसका। तो चलिए देखते हैं कैसे बनेगी ये खीर। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं कुकर खीर सबसे इजी तरीके से खीर और उतनी ही टेस्टी स्वाद में। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है 1 कप चावल, जिसे मैंने अच्छे से धो लिया है, कुकर में डाला। साथ में डाल रही हूँ 1 कप पानी, जी हाँ, और डाल रही हूँ 4 छोटी इलायची, हरी इलायची, ग्रीन कार्डेमम, ऐसे थोड़ा सा ओपन कर दिया उसका माउथ। और डाल रही हूँ 250 ml दूध के। और अब हमें कुछ नहीं करना, बस इसका लिड लगा देना है। लिड लगा के इसे मीडियम हीट पे 1 सीटी लगा लें, 1 सीटी आने तक, फिर इसे बंद कर दें 1 सीटी के बाद। चलिए करते हैं वेट। सो फ्रेंड्स, ये देखिए जो राइस खीर के लिए रेडी किया था रेडी हो गया है और उसका सारा लिक्विड सूख चुका है। दूध इसमें ऐड कर रही हूँ मैं 1.5 गिलास दूध और इसे अच्छे से मिक्स कर दें। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर दें, हीट ऑन रखें। तो ये देखिए अच्छे से दूध मिक्स हो गया है और चावल भी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो ऐसे मिलाते रहें, हीट को मीडियम से हाई के बीच में रखें। तो ये देखिए अच्छे से उबाल आ गया है। इसमें ऐड कर रही हूँ ड्राई फ्रूट्स। आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स में पसंद हो। मैंने सिर्फ काजू और किशमिश ऐड किया है। और इसे 2 मिनट तक थोड़ा सा सॉफ्ट होने दें। अगर आपको इस पॉइंट पे लगे कि दूध की और ज़रूरत है तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो थोड़ी देर के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 400 ग्राम कंडेंस मिल्क, जो कि मैंने स्वीटेंड लिया है, मतलब ऑलरेडी इसमें शुगर है थोड़ा, और मैंने फैट फ्री यूज़ किया है। ये देखिए स्वीटेंड है और फैट फ्री है। तो ये 400 ग्राम कंडेंस मिल्क डाल के अच्छे से फिर से मिला लें। अब इस पॉइंट पे जाके आप थोड़ा सा दूध ऐड कर सकते हैं अगर आपको लगे कि मिल्क और चाहिए। सो खीर की थिकनेस जितनी चाहिए उसके हिसाब से आप इसमें दूध ऐड करें या ना करें। अगर आप बहुत थोड़ी सी थिक खीर खाना पसंद करते हैं तो आप मत ऐड करिए, और अगर आप पतली खीर खाना पसंद करते हैं तो ऐड कर सकते हैं। मेरे हिसाब से अभी इसमें काफ़ी दूध है। हाँ, ये जब थोड़ा सा ठंडा होगा तो और थोड़ा सा गाढ़ा होगा, तो वो मैं इसे बंद करने से पहले इसमें थोड़ा सा दूध मिलाऊंगी, अभी नहीं मिला रही। अभी इसे थोड़ा देर पकने देते हैं मीडियम हीट पे, बिल्कुल लो मीडियम हीट पे। और रही बात चीनी की, तो कंडेंस मिल्क मैंने मीठा यूज़ किया है। तो चीनी कितनी डालनी है थोड़ा सा स्पून से इस तरह से निकाल लें और टेस्ट कर लें, उसके बाद ही चीनी डालें। अगर आपको लगे कि कंडेंस मिल्क की स्वीटनेस काफ़ी है इस खीर में तो चीनी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर लगे कि आप और मीठा चाहते हैं तो फिर चीनी ऐड कर लें या गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने कर लिया है टेस्ट और मेरे लिए ये खीर बहुत मीठी है। कंडेंस मिल्क का जो मीठापन है वो काफ़ी है, इसके लिए मैं इसमें और कुछ भी चीनी या गुड़ ऐड नहीं कर रही। ये देखिए जैसे जैसे ये थोड़ा और बॉयल हो रहा है, ये थोड़ा गाढ़ा हो रहा है, तो इसमें डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा दूध। ये देखिए आधा गिलास से थोड़ा ऊपर है, 1 गिलास से थोड़ा कम है, और मिला दिया। अब इसे मीडियम हीट पे 2 से 3 मिनट तक पकने देते हैं।
3 मिनट हो गए अच्छे से बॉयल, 3 से 4 मिनट हो गया है। चलिए इसे करती हूँ ऑफ और सर्व करती हूँ, सर्विंग बाउल में ट्रांसफर करती हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा खीर बनके तैयार है। हम इसे राइस पुडिंग भी बोल सकते हैं। और ये खीर बिहारी स्टाइल में है और कंडेंस मिल्क के साथ बना है और कुकर में बना है। तो ये प्रेजेंट है आप सबके लिए कुकर खीर, कुकर राइस खीर विद कंडेंस मिल्क, या आप इसे राइस पुडिंग भी बोल सकते हैं या राइस खीर भी बोल सकते हैं। पर स्वाद में बिल्कुल उम्दा, बहुत ही टेस्टी। इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप सभी को थैंक यू सब्सक्राइब करने के लिए, मुझे सपोर्ट करने के लिए। कीप सपोर्टिंग, स्टे कनेक्टेड फ्रेंड्स, और रेसिपी ज़रूर लाइक करें।